मित्र, आज रात कुछ अलग करते हैं। बाहर की दुनिया को थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं। कोई बात नहीं, कोई समझाना नहीं, कोई ज्ञान नहीं। आज सिर्फ अनुभव, सिर्फ महसूस करना। पहले अपने शरीर को आराम दो, जैसे दिन भर का बोझ धीरे धीरे उतार रहे हों। माथे की लकीरें, कंधों का तनाव, सब कुछ छोड़ते जाओ। अब अपनी सांस पर ध्यान दो। बस देखो कि कैसे हवा अंदर आती है और बाहर जाती है। कोई जल्दी नहीं, कोई मेहनत नहीं, बस प्राकृतिक लय में सांस लेते रहो। अब अपने दिल के पास छाती के बीच में ध्यान ले जाओ। यहीं तुम्हारा भीतरी मंदिर है। यहीं तुम्हारी असली शांति बसती है। कल्पना करो कि इस जगह पर एक छोटा सा दिया जल रहा है। बहुत ही मुलायम, बहुत ही स्थिर रोशनी। ये दिया कभी बुझता नहीं, हमेशा तुम्हारे अंदर जलता रहता है। इस रोशनी को धीरे धीरे पूरे शरीर में फैलने दो, जैसे सुबह की पहली किरण अंधेरे को आहिस्ता आहिस्ता मिटा देती है। ये प्रकाश तुम्हारे हर अंग में, हर कोशिका में पहुंच रहा है। अब जो भी विचार आ रहे हैं, उन्हें बादलों की तरह देखो। आसमान में बादल आते हैं और चले जाते हैं, लेकिन आसमान वहीं रहता है। तुम आसमान हो, विचार बादल हैं। कोई विचार को पकड़ने की जरूरत नहीं, कोई भगाने की जरूरत नहीं। बस देखते रहो कि कैसे वे अपने आप आते हैं और चले जाते हैं। अब अपनी सांस को समुद्र की लहरों की तरह महसूस करो। लहर आती है, जाती है, लेकिन समुद्र स्थिर रहता है। तुम समुद्र हो, सांस सिर्फ लहरें हैं। अब अपने दिल से ये शब्द कहो, मैं सुरक्षित हूं, मैं ठीक हूं, मैं अपने ही घर में हूं। इन शब्दों को सिर्फ दिमाग से नहीं, बल्कि पूरे अस्तित्व से महसूस करो। ये सच है, तुम सुरक्षित हो, तुम ठीक हो, तुम अपने घर में हो। लेकिन ये घर, ये शरीर नहीं, ये मन नहीं, ये तुम्हारी चेतना का आकाश है। यहां कोई डर नहीं, कोई चिंता नहीं, सिर्फ अनंत शांति। इस पल में कोई लक्ष्य नहीं, कोई सिद्धि नहीं, कोई भविष्य नहीं, सिर्फ इस पल की पूर्णता। यही पल पूरा है, यही पल काफी है। तुम्हें कहीं जाना नहीं, कुछ बनना नहीं, कुछ पाना नहीं। तुम पहले से ही वही हो जो तुम्हें होना चाहिए। अब जब नींद आए तो उसे आने दो, जैसे गंगा शांत होकर समुद्र में मिल जाती है। कोई विरोध नहीं, कोई संघर्ष नहीं, बस समर्पण। और जब सुबह आंख खुले तो तुम और भी शांत, और भी जागरूक उठोगे। यही वेदों का अंश है, अनंत शांति का एक स्पर्श। अब बस इस मौनता में डूब जाओ मित्र।